अगर तो मैं कहूँ धर्म अपने मुँह से फिर तो वो प्योर धर्म होगा जो इससे आप धर्म मानते हो मैं उन्हें सोकार धर्म कहता हूँ कि जिन्हें कहा जाता है धर्म असल में वो धर्म है नहीं क्योंकि धर्म तो संसार में है ही एक परमेश्वर ने ये संसार बनाया है ठीक है ये मानते हैं सारे ग्रंथ कि धर्म कमाने के लिए इंसान को यहाँ भेजा है धर्म की कमाई करके वो अपना अपना बौद्धिक लेवल है जो जो विवेक उसने जो बुद्ध बल खोए दिया है उसकी प्राप्ति हो जाएगी जो उसकी बुद्धि में मलिनता आ गई जो उसका विवेक दी मलिन हो गया वो धुल जाएगा पाप धुल जाएंगे पाप से गलतियों से विवेक दीप मलिन हो जाता है मानते हैं धर्म और धर्म करने से वो धुल जाते हैं पाप धुलते सारे मानते ही हैं। पर धर्म करने से धुलते हैं वो धर्म कौन सा है जो पाप धोने में सक्षम है धर्म तो वो होना चाहिए जो मन की मलिनता को जितनी भी है खत्म कर दे अगर मन की मलिनता खत्म हो जाती है जैसा आदमी की उसका तो कोई ही नहीं किसी से वो ये नहीं कहता कि तुम जबरदस्ती मन की मलिनता खत्म करो किसी को नहीं कहता क्यों कहे उसे क्या जरूरत है उसकी इज्जत करता है सारा संसार उसे क्या जरूरत है लड़ने की लड़ते हैं लोग इज्जत के लिए उसके पास इज्जत है उस पर जिस बात की जिस वजह से उसकी इज्जत है वो उसे कोई छीन नहीं सकता उसको कोई खतरा नहीं चोर नहीं लेके जा सकता ऐसे धन को तब कहा है ये कि उस इज्जत वो जो धन है उस पर उसको चोर नहीं ले जा सकता उसे खतरा ही नहीं जब तक वो जिंदा है उसे कोई नहीं ले जा सकता उसे किसी को नहीं मिल सकता उसे क्या खतरा भाई उसकी इज्जत घट जाएगी राजा का राज गया इज्जत खत्म मिनिस्ट्री गई इज्जत खत्म सरपंच गई इज्जत खत्म इन्हें खतरा हमें क्या खतरा जो धर्म पूरे सत्य जन पे नहीं है कमी है वो लड़ते आपस में जो पूरा समझदार आदमी है सुप्रीम कोर्ट का जो जज होगा हमारा वो झगड़ा करेगा कभी नहीं करता झगड़ा नहीं करता उसे गाड़ी दे दो गाड़ी सुन लेगा मुकाबले में गाड़ी नहीं देगा कानून में मारेगा फिर वो वो कानून का ऐसा थप्पड़ मारेगा हाथ का थप्पड़ नहीं मारेगा कानून कैसी चपत मारेगा और दुनिया समझ आएगी कि जज को गाड़ी देने का यह हजर होता है पूरी दुनिया समझ जाएगी आगे को कोई जरूरत नहीं करेगा ऐसे ही बड़े आदमी करते हैं जज को थोड़ी बात नहीं है मैं सुप्रीम कोर्ट के जज की बात कर रहा हूँ मिनिस्टर की बात नहीं कर रहा वहाँ काबिलियत की बात है कानून की बात है इंसाफ देने लोगों को जज तो भगवान होता है जब सुप्रीम कोर्ट का जज फैसला करता है वो भगवान की जगह होता है उसे सारे भगवान के रूप में देखते हैं लेकिन कोर्ट आज क्या करती हैं तो इज्जत भी इनकी गई अगर गलती करेंगे इज्जत चली जाएगी इज्जत भी गई जो कुछ हो रहा है कोर्टों में उसे उनकी अपनी इज्जत घट गई सच्ची इज्जत को खतरा नहीं होता अब उन्होंने झूठी इज्जत बना ली जो उसे खतरा ही खतरा है ऐसे ही धर्मों में है जो धर्म पूरे नहीं वो राजा भी धर्मी होता है देखो भगवान सुप्रीम कोर्ट का वो भी भगवान है राजा भी भगवान है पढ़ना करता है पब्लिक की उसकी ड्यूटी है जैसे हम बच्चों को पढ़ते हैं क्या ये कर रहे हैं मान के जानते हैं मानते नहीं जब जानता है आदमी और मानता नहीं इससे बुरा जमाना नहीं हो सकता अगर ना मानने वाला जानता नहीं मैं मान नहीं रहा मैं जान नहीं रहा जो जान नहीं रहा फिर नहीं मान रहा फिर दोषी नहीं है हम उसे दोषी नहीं मानते जो कहता है भगवान है नहीं हम दोषी उसे मानते हैं जो उसे समझा नहीं सका धर्म है धर्म का बोर्ड लगा रखा है और उसको सेटिस्फाई नहीं करा रहा दोषी तो वो है वो क्यों दोषी है उसे सेटिस्फाई कराओ मान लेगा ये है धर्म ना मानने वाले एक तरफ है मानने वाले एक तरफ है ना मानने वाले तो ठीक है उनको उनको सेटिसफाई कराओ मान लेंगे दुनिया सेटिसफाई हो जाए चंद आदमी सेटिस्फाई ना हो वो अलग बात है और दुनिया ही सेटिस्फाई ना हो जो धर्म से अब कौन सा धर्म है दुनिया में जिसको आधी से ज्यादा दुनिया मानती हो कोई भी नहीं अगर मानती है तो आपस में उनके इतराफ हैं उस धर्म के सिखों में मानते हैं लेकिन फिर भी बेचारा अपनी आप हम अलग अलग हैं सिख होते हुए भी अलग अलग है तो कैसी सीखी है ये शिक्षक कैसी है जो अलग अलग है अंदर से यह धर्मों का साक्षात रूप है सबका धर्म का जो है असर धर्म का किस पे है सवाल ये है कितनी उस धर्म के मानने वालों की गिनती है सवाल ये नहीं है सवाल यह कितने परसेंट लोग उसमें ईमानदार हैं एक स्कूल है उसमें चार हजार बच्चे हैं एक में चार सौ हैं और चार सौ बड़े कभी सौ पास हो गए चार हजार बड़े के दो सौ पास हो गए वो कहेगा मेरे ज़्यादा पास हो गए परसेंटेज निकालो ये नहीं कहेंगे हम धर्म वालों को नहीं कहेंगे परसेंटेज दो हो में। तुम्हारे मानने वाले कहते हैं स्टूडेंट कितने पास कितने करे तुमने तरक्की कितने को दी है कोई पूछता है नहीं पूछता वो अपना कोई विश्लेषण करता है धर्म क्या हम क्या कर रहे हैं नहीं करता धर्म कैसे स्कूल कैसे धर्म है